हेलो हाय गुड मॉर्निंग केमती अच्छा सांग मैंने आपण मैंने भावुए मुझे कौटी अच्छी हाँ कौटी अच्छी देखु से गछरे देख खजुरी गछ एठी रस काटुचंती तो मुझे देखली जो मोर भी टे इच्छा है जाए देखे केमती कौन है तो से पलि आसली एक्चुअली आम से गोटे बंध अच्छी माछ छड़ा जाइए तो सेटा देखापी आसती बुली मु राखी होगी आसलु सी चली चली आसूची मुझे अच्छी आपण मानू केमती रस काटुचंती केमती रस बाहर सब देखी आज ये ब्लॉग रे चलते जा देखु एमती सब कटा हुए गछ और रस सब बना जाए खजुरी रस एठी माठिया बसई ना बसइबे से बसई से गुड़ाक सब बसा सरी लगी चलतु एटा हूँ रस से आगे काटुले एपटे अच्छी किए देख हाँ हाँ ठीक अच्छे रस तो काटिकी आनिले आम नहीं जावा आमती कौन टेस्ट हो देखा घरे केते टंका 30 हौ ठीक है बस सांग मैंने देखिले रस केमती कढ़ा गला मुझे रस धरिक आसली देख आटा घर को गले पीवा चलतु पीवा भिडियोटा घर देखेबी आस धान गछ देखिए धान तम बिल बहुत बढ़िया है ऊपर कौन ए ऊपर कौन अच्छी कहवा ऊपर एटा बहुत पाख सेटा तो आउ टिके देखिए अच्छी नहीं बुझे ये नहीं की पुणे सारला तो काली आसले धान गुड़ा भल लगे नहीं आम निज धान सब पूरा टोटल एरिया चली चली ना साइकिल रे साइकिल ला कहरा मुके साथ बड़ा साइकिल कोड पाइबो
ଏ ବନ୍ଧଟା କାହାର? ମୁଁ ଯୋଉ କହୁଥିଲି ମାଛ ଛଡ଼ା ହେଇଛି ଏଇ ବନ୍ଧ। ଏଇ ବନ୍ଧ ଆଉ ଏଇଟା କଣ କରୁଛ? ଦେଖିଲେ ତ କେତେ ଜୋରରେ ମାଛ ଡେଉଁଛନ୍ତି, ତାମାନେ ପ୍ରବଳ ମାଛ ଅଛନ୍ତି ଏଇଠି ହେଲା। ମାଛ ବନ୍ଧ ତ ଦେଖିଲେ ଏତେ ଚାଲ ରହୁଛି। ଏଇଟା କାହାର ଫିଲ୍? ଏଗୁଡ଼ାକ ବି ସବୁ ଆମର ହେଲା। କେତେ ଶାଗୁଆନ ଲଗେଇଛ? ଶାଗୁଆନ ଗଛ ଲାଗିଛି ପାଖାପାଖି 150 ଖଣ୍ଡେ ହବ। ବେଶୀ ନାହିଁ 150 ଖଣ୍ଡେ। ଛୋଟ ଛୋଟ ହେଇଛି ଗଛ ଗୁଡ଼ାକ, ବଡ଼ ହେଇନି। ଛୁଆ ଗୁଡ଼ାକ ପିଲା ହେବା ପାଇଁ ଲେଟ୍ ହେବ। ଲୋକ ଅଧା କହିବେ ଝାଡ଼ା ଯାଉଛ। କଣ ନଉଛ? ଏଇଥିରେ ତ ରସ ନଉଛୁ। ସେଇଠି କଟା ହେଇଥିଲା ଧରିକି ଯାଉଛୁ। no. ଆଡୁବିଆ ये मैं बजरंग बली ଗୋଟେ ନିଶ୍ୱାସରେ ହଁ। भारी खटा होजी ସ୍ମେଲ ଟିକେ ହଉଛି। स्मेल वीडियो जे लाइक भल लागु नै मु भाबुली मिठा रस केंदु एटा ଟିକେ कोडा आइ गला आउ नै पी पारे ठीक अछि रखि दो। हां सांग मैंने रस पीवा तो देखिले केते कष्ट। जो मैंने रेगुलर पीउथिबे से माने किछि नै आ मो पाई तो पूरा बहुत कष्ट है किंतु पी देली। आउ ठीक अच्छे ब्लॉग टी छुटिया ब्लॉग टी एटा एठी रखी दउजु एंड करबा एठी ब्लॉग टी। जदि वीडियो टी बहुत भल लगी थाए ताले लाइक शेयर कमेंट आउ सब्सक्राइब करबार जमार भूलबेनी है। ठीक अच्छे बाय बाय आ गोटे वीडियो पुणी देखा।